एक शायर ने बड़ी गहरी बात की, मेरे ख्याल से साहिर ने शायद कहा, ले दे के अपने पास फकत एक नजर ही तो है, ले दे के अपने पास फकत एक नजर ही तो है, क्यों देखें जिंदगी को किसी और की नजर से, हम अपनी नजर से देखें। अपनी नजर बनाने के लिए, अपनी नजर का मतलब ये नहीं कि बचपने की नजर से देख रहे हैं, मैच्योर तो होना पड़ेगा ना, नजर को पैना तो बनाना पड़ेगा ना, उसमें धार तो लानी पड़ेगी।